हेलो दोस्तों, ये अपाचे 160 4B है। आज हम आपको बताएंगे कि इसका ये सर्विस रिमाइंडर कैसे रिमूव करना है, कैसे हटाना है। ये जो आप देख रहे हैं, जैसे सर्विस कराते हैं तो इसे हटाना जरूरी होता है, वरना इसके बदले अगली नेक्स्ट सर्विस पता नहीं चलती। तो ये देखिए, पहले तो इस वाले एम को दबाना है। ये ट्रिप बना रहा है, इसे रीसेट करते हैं। ये करने होते हैं इसके लिए। ये ट्रिप 2 है 4766, इसे भी रीसेट करते हैं। अब ये हाई स्पीड पे आ जाएगा, तब हम इसको अब दोनों बटन एक साथ दबाना है, ये एम और ये एस। ये स्टार्ट। इंजीनियर हट गो। अरे करवा दे।